इंडिया में लोग सुपर बाइक्स के कितने दीवाने हैं ये तो बताने की बात नहीं है, क्योंकि आपकी भी कोई ना कोई ड्रीम बाइक जरूर होगी। जब रास्ते में सुपर बाइक्स दिखता है तो लोग एकदम से क्रेजी हो जाते हैं। तो इस वीडियो में हम आज ऐसे ही कुछ क्रेजी पब्लिक रिएक्शन वीडियो देखने वाले हैं। उससे पहले प्रॉमिस करो कि अगर तुम्हारी ड्रीम बाइक आए तो वीडियो को लाइक और अपनी ड्रीम बाइक जरूर कमेंट करोगे। तो चलो फिर दिखाती हूँ कुछ क्रेजी पब्लिक रिएक्शन।